have an interesting topic, and we have our renowned model with us. She is a fashion choreographer, and I have brought some of her credentials with me. Her name is Mrs. Bhavna Makkar, and I would like to tell something about herself. After that, she is going to tell you something very special, that is ramp walk. Friends, something about her credentials, I would like to tell that she has remained Mrs. India Queen as a compassionate award she has achieved in 2017. Moreover, in 2016, she has won Women Excellent Achievement Award. And other than that, in 2016, she has won Videocon Punjabi Super Hit Jodi. And that was the season 3. You can write your YouTube videos in your name, then you will get easily Bhavna Makkar ke baare mein easily mil jayega. We are very proud that she is at PD and she is pursuing our PD course. It's a matter of pride for PD also, and it is a matter for madam also. And I want that Bhavna Makkar should tell something to our students so that it would be a learning session and everybody would come to know about each other. It's, although she is a renowned personality, but I want her to guide something special today so that it would be beneficial for young generation, that what is a proper walk in on ramps, right students? So I am handing over my session to Mrs. Bhavna Makkar. So madam, are you comfortable in this John? Yeah. Okay ma'am, these are your lovable students, and I hope you will guide them, including me, something special. And we also want to know that what type of ramp walk is necessary and what is catwalk and all. Hi to all the beautiful ladies over there. I'm Bhavna Makkar from Rajasthan, and I'm a model and director of Kamal Dance and Modeling Studio in Sri Ganganagar, Rajasthan. Recently, I won the title Mrs. India Compassionate Queen 2017 in New Delhi and got the Women Excellent Achievement Awards in Jaipur for the field of fashion and modeling, and also won the title of Videocon Connect Super Jodi Season 4 at Chandigarh. And I have done more than 500 ramp shows in all over the world for the purpose, for beauty and for the... तो प्लीज जितना इंटरेक्ट करेंगे उतना मुझे भी मजा आएगा और आप लोग भी अपनी जिंदगी में
कुछ अच्छी बातें सीख जाएंगे, कुछ क्या बहुत कुछ अच्छा सीख जाएंगे। सो प्लीज, क्या समझ रहे आपको इस लाइन से? जो कुछ अच्छा लग रहा है, कुछ भी जो भी आपके दिमाग में आ रहा है, ये कोई हमारा एग्जाम नहीं है। मैं सब चाहती हूँ कि आप मेरे साथ फैमिलियर हो जाए, कंफर्टेबल फील करें, इसीलिए चाहती हूँ। सो प्लीज गिव योर सजेशन। वीकनेस को छुपाना, गुड। और कुछ? बहुत तक पहुंच गए हैं, बहुत दर तक पहुंच गए हैं। ओवर कॉन्फिडेंस से वर्क करना, ओवर कॉन्फिडेंस से वर्क करना, ठीक है। और कोई सजेशन? ऑप्टिमिस्टिक एक्ट, ठीक है, बिल्कुल। और कुछ? बहुत हद तक सही भी जा रहे हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस, बहुत सही। अब मैं आप लोगों को बता दूं कि स्टार्ट विद अ स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन का मींस है, जब भी स्टेज पर आए, जब भी स्टेज पर आपकी स्टार्टिंग हो, आप एक कॉन्फिडेंस के साथ, आपका जो ऑरा है पॉजिटिविटी और कॉन्फिडेंस के साथ फुल ऑफ, उसके साथ भरा हुआ हो। क्योंकि कहते हैं ना कि जिसकी पर्सनालिटी के अंदर एक पॉजिटिव ऑरा होता है ना, उसके आसपास एक पॉजिटिविटी क्रिएट हो जाती है। और जहां ये पॉजिटिविटी आ गई, डैश योर, सामने वाला आपके लिए अप्लॉज करेगा ही करेगा। तो जब आप कॉन्फिडेंस के साथ स्टेज पर आ गए ना, आपका फर्स्ट लुक कॉन्फिडेंस के साथ आएगा, तो सामने वाला आपको अप्रिशिएट करेगा ही करेगा, ठीक है। सो कॉन्फिडेंस के साथ स्टेज पर आए हमेशा। डोंट हेजिटेट कि स्टेज कैसा होगा, मैं कैसे चलूंगी, मेरी हील्स में मैं कंफर्टेबल हूँ या नहीं, मेरी ड्रेस कैसे लग रही है, मैं कैसे दिख रही हूँ, सब भूल जाएं। जो हो गया, दिस इज द बेस्ट, जिस जो आपने पहन लिया, दिस इज द बेस्ट, और जो आज का दिन है, दिस इज द बेस्ट डे फॉर योर लाइफ। तो उसको इतना अच्छा बना दीजिए। ये कैसे अच्छा बनेगा? विद योर कॉन्फिडेंस। जब आप चलेंगी, अपने फेस पर एक स्माइल है और कॉन्फिडेंस है, गट्स है, तो सामने वाला अपने आप फ्लैट हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। सेकेंड इज बी कंफर्टेबल विद योर हील्स, दिस इज द माइलस्टोन फॉर योर रैप वॉक। अगर आपकी हील्स में आप कंफर्ट फील नहीं कर रही हैं, तो बिलीव मी, आपकी वॉक अच्छी नहीं जाएगी, है ना। तो जब भी हील्स कैरी करें, हमेशा ये ध्यान रखें, डोंट यूज वजेस, डोंट यूज पंप्स एंड डोंट यूज बैलरिंग्स। ऑलवेज वेयर अ परफेक्ट पेयर ऑफ स्टेलेटोज। डू यू नो अबाउट स्टेलेटोज? कोई जानता है स्टेलेटोज होते क्या है? कोई जानता है? सो टेल मी व्हाट इज द मींस ऑफ स्टेलेटोज। कोई बताएगा मुझे क्या होते हैं स्टेलेटोज? व्हाट इज द परफेक्ट हील्स फॉर द रैंप? रैंप के लिए परफेक्ट हील्स कौन सी होती है? तो आप सबको पता है कि अगर आप शॉर्ट हाइटेड हैं या आपकी अच्छी हाइट भी है, तो भी आपको हील्स कैरी करनी चाहिए। सब तो मेरे ख्याल से आपको पता ही होगा, है ना, टी के ऊपर, स्टेज के ऊपर। तो मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि व्हाट इज द एग्जैक्ट पेयर ऑफ स्टेलेटोज। स्टेलेटोज क्या होते हैं? देखिए, आप भी वैलीज भी कैरी करती हैं, आप पंप्स भी पहनती हैं, वेजेस भी पहनती हैं, और आप यहाँ पे एक्चुअली उसको क्या बोले जाते हैं, लाइक मैरिड लेडीज ज्यादा कैरी करती है ना, स्लीपर्स बोलते हैं ना हम, स्लीपर्स आगे से आपके वेजेस की तरह बने होते हैं ना, तो वो तो आपको कभी भी कैरी नहीं करनी है स्टेज के ऊपर। क्योंकि क्या होता है कि जब तक आपके पैर में पूरी कंफर्टेबल ग्रिप नहीं रहेगी, देखिए ये जैसे मैंने आपका पेयर ऑफ शू पहना है, तो इसका ग्रिपिंग पावर देखिए कितना बढ़िया है, आगे से भी, पीछे से भी, मिडल से भी। तो इस तरीके की ग्रिपिंग पावर जिस शूज के अंदर रहेगी, दिस इज द परफेक्ट फॉर द वॉक ऑन द रैंप। बाकी आप कहीं भी कुछ भी पहनिए, आपके पोजेस है, आपका फोटोशूट है, तो आप वेजेस पहनिए, पंप्स पहनिए, बैलरिंग्स पहनिए, एवरीथिंग इज ओके फॉर द पोजेस। बट जब आप वॉक करते हैं, तो आई सजेस्ट वन थिंग कि हील्स तो उसकी 4 to 5 inches हो ही हो, बट वो हर साइड से उसकी ग्रिपिंग पावर अच्छी हो। देखिए ग्रिपिंग पावर जो है उसकी बढ़िया होनी चाहिए। जब तक उसकी ग्रिपिंग पावर हो, चाहे आगे की आपका फुटवर्क हो, चाहे वो बैक हो, चाहे वो मेडल हो, जब तक उसका कंफर्टेबल ग्रिप नहीं रहेगा ना आपके पैर के ऊपर, आपके चलते या तो पैर शेक कर जाएंगे, या फिर बहुत बार होता है क्यों हो जाता है लड़कियों का पैर, आपने देखा होगा, वो क्यों होता है? क्योंकि हील्स तो होती है 5 to 5.5, इतनी हील्स कैरी करना, दिस इज नॉट अ इजी टास्क। इसको इजी करने के लिए सबसे पहले क्या कहा जाता है कि हील्स जब भी खरीदें, कंफर्टेबल हील्स खरीदें। तो इसीलिए बहुत जरूरी होती है कि आप ट्रेमो या मेट्रो इस तरीके की हील्स खरीदें, क्योंकि ये एक वन टाइम इन्वेस्टमेंट है आपकी, वन टाइम इन्वेस्टमेंट रहती है, लेकिन ये प्रॉपर टाइम तक रहती है। तो बी कंफर्टेबल विद योर हील्स एंड ध्यान रखिए बहुत ग्रिपिंग पावर वाली हील्स, ठीक है। एंड द नेक्स्ट वन इज टेक लॉन्ग स्टेप्स। जब भी आप वॉक करें, वॉक करने का एक और अच्छा फॉर्मूला होता है, कई लोग क्या करते हैं कि वॉक हील्स तो पहन लेते हैं, बट क्या करते हैं लाइक 1, 2, 3, 4 इस तरीके से, लेकिन नहीं, एक प्रॉपर मॉडल जो होगी ना, आप जाके यूट्यूब पे देख लीजिएगा, उनके स्टेप्स जो होंगे वो लॉन्ग होंगे, बड़े स्टेप्स लेने चाहिए, बहुत बड़े भी नहीं कि आप इतने इतने बड़े ले रहे हैं,
ऐसा भी नहीं करना आपको, इट लुक्स ऑकवर्ड बट इन ए प्रॉपर मैनर, बहुत छोटे भी नहीं बहुत बड़े भी नहीं, लॉन्ग। आप जब तक ऐसे करना नहीं सीखेंगे प्रॉपर वे में आपको वॉक करना नहीं आएगा। ऑलवेज यू शुड टेक लॉन्ग स्टेप एंड नेक्स्ट इज लॉक योर नीज। आप चलते हुए अपनी नीज को कैसे लॉक करेंगे, देखिए जब हम चलते हैं प्रॉपर आप लोग कैसे चलते हैं सिंपल, जब वॉक करते हैं हम यूं चलते हैं ना, कैसे भी चल लेते हैं, मुझे तो लॉक करने की एक्चुअली आदत हो गई है। तो हम लोग जब भी वॉक रैंप के ऊपर करते हैं, आप देखिएगा हम जब खड़े होते हैं ना तो वी शुड स्टैंड इन अ स्टिफ मोड, स्टिफ रखने चाहिए हमारे जो, ये देखिए मैंने अपने नीज को लॉक कर लिया, मीन्स एक बिल्कुल स्टिफ स्टैंड पोजिशन है ना। तो लॉक कर चलते हुए भी हमें यही पोजिशन ध्यान रखनी है, लॉक लॉक लॉक, मेरी नीज लॉक है, आपको शायद दिख नहीं रहे बट जब आप इस चीज को मेरे साथ प्रैक्टिस में लेंगे तो आपको पता लगेगा आपकी नीज को लॉक करने का सेंस होता है एकदम से स्टैंड स्ट्रेट, जैसे हम स्टैंड स्ट्रेट बोलते हैं ना उसी मीन्स को कहा जाता है कि लॉक योर नीज। चलते हुए आप अनलॉक करें, जैसे आप खड़ी होती हैं वैसे लॉक दे दें, तो इससे क्या होगा आपकी एक तो हाइट लंबी नजर आएगी, दूसरा आपकी वॉक जो है वो ज्यादा अच्छी अप्रोचेबल और आपका पोज जो है वो ज्यादा अच्छा बनेगा, ठीक है। एंड द नेक्स्ट थिंग इज मेक गुड एंड क्लीन पोस्चर। हमेशा जब भी आप वॉक करें एक चीज ध्यान रखें, आपके पोजेस जब तक क्लियर और अच्छे नहीं होंगे सामने वाले को देखने में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट नहीं आएगा, और इसके लिए बहुत जरूरी है कि अपने आप को फिट एंड मेंटेन रखें, क्योंकि पोजेस उसी पे सूट करेंगे जो एक एग्जैक्ट मैनर में बॉडी होगी। आप जितने ज्यादा पतले होंगे आप पे टी आपकी शेप के कर्व्स उतने ज्यादा अच्छे नजर आएंगे सामने वाले को, पोजेस उतने ज्यादा बेटर और क्लीन अच्छे बन पाएंगे। मैं आपको पोजेस के बारे में भी हल्की फुल्की नॉलेज अभी दूंगी और पोजेस में मैं आपको सबसे पहले जो बेसिक चीज है, दिस इज वन इज 10 o'clock एंड टू इज 2 o'clock, दो पोजेस होते हैं हमारे खड़े होने के, सबसे पहले बेसिक नीड है ये, हमारी बेसिक फाउंडेशन है पोजेस के। एंड व्हाट डू यू मीन बाय 10 o'clock और 2 o'clock, क्या समझ आ रहा है आपको इससे, 10 o'clock क्या है 2 o'clock क्या है? ये हमारे पैर के स्टेप्स हैं। हाँ, इस तरह पैर का 1 foot हमें आगे रखना है, 1 foot पीछे रखना है, हल्का सा, ठीक है। और क्या समझ आ रहा है 10 o'clock 2 o'clock से, आप क्या समझ क्या रहे हैं बताएं? टाइमिंग डायरेक्शन, ठीक है। कोई दो जने आएंगे मेरे पास प्लीज देखिए आपको इससे क्या समझना है कि जब भी आप स्टेज पर स्टार्टिंग करते हैं आपको हमेशा सेंटर में चलना है, पहली बात तो। अब सेंटर में जब हमने स्टार्टिंग करनी है तो हम लोग हमारे पोजेस के साथ कैसे स्टार्टिंग करेंगे, आपने टी पर आए, टी पर आके खड़े होते हैं तो आपको सबसे पहले पोज तो लेना ही पड़ेगा ना पोज, तो हमारा फर्स्ट पोज क्या होना चाहिए, और जब हम उसमें रुकने के बाद उसको एक टाइमिंग देते हैं तब हमारे पोजेस क्या होने चाहिए, फ्रंट में हमारे पोजेस क्या होने चाहिए, वो मैं सब आपको अभी उसकी फाउंडेशन बेसिक टी और टू कैसे बनता है वो सब सिखाऊंगी। 10 और 2, देखिए दिस इज योर 10 o'clock एंड दिस इज 10 और 2, दिस इज अगेन 10 और 2। देखिए जो हमारा फ्रंट पैर है दिस इज राइट और लेफ्ट, दिस इज अप टू यू जो भी हम यूज करना चाहते हैं, ये हमारा हमेशा 12 o'clock में रहेगा। ये देखिए घड़ी के 12 बज गए, ये देखिए 12 बज गए, ठीक है 12 बज गए इस पैर से मेरे। अब मैंने इस पैर से जो मेरा पिछला है लाइक राइट लेग मेरा, लेफ्ट से मैंने 12 o'clock बजाए हैं, राइट लेग से मैंने ये क्या बजा दिया देखिए 2 o'clock हो गए ना, तो इसको क्या कहेंगे, इट्स 2 o'clock पोज, है ना। आप भी बनाए प्लीज, बड़ा इजी है, इट्स लाइक दैट। हाँ, पीछे वाले पैर को मिड में रखें, देखिए इसका ये मिड आना चाहिए, ये मेरे पैर का मिड जा रहा है, देखिए This is 2 o'clock, ठीक है। आपका जो बैक फुट है उसको अपने फ्रंट फुट के पीछे रखें, पीछे देखिए, ये देखिए, नॉट दिस वे, दिस इज नॉट सो मच इजी। अपने पीछे वाले पैर को अपने फ्रंट पैर के मिड में रखें, डियर लाइक, हाँ लाइक दिस, लाइक दिस, या लाइक दिस, दिस इज योर 12 o'clock। अब जब आप ऐसे पोज में देखिए खड़ी होंगी ना तो आप थोड़ा स्टैंड स्ट्रेट, बैक शोल्डर और अपने हाथों को बिल्कुल नेचुरल वे में जाने दीजिए, इट्स नॉट स्टिफ नहीं करना है और यू रोबैट की तरह नहीं खड़े होना, इट्स नेचुरल वे, बस अपने शोल्डर्स को थोड़ा पीछे रखेंगे और अपने आप को बिल्कुल टमी अंदर रखते हुए सीधे खड़े होंगे, स्टैंड स्ट्रेट अप स्ट्रेट, थोड़ा और हो सकती हैं आप, आपकी जो ये यहाँ से स्लाउच मार रहा है इसलिए कह रहे हैं, डोंट स्लाउच, इसको जितना ज़्यादा सीधा रखेंगे उतना आप
हाइटेड लगे, सामने वाले को उतने लंबे फील होगे, उतने ही पतले भी नजर आओगे. दिस इज द वे हाउ टू लुक बी मोर स्लिम एंड मोर हाइटेड. दिस इज 2 o'clock एंड अगेन नाउ वी आर ऑन इट्स 10 o'clock. 10 o'clock कैसे होगा, अब मैं अपना राइट पार जो है उससे 12 o'clock बनाती हूँ. शिफ्ट योर लेग एंड राइट से अपना 12 o'clock बनाइए और जो आपका पीछे वाला पैर है फुट है उसे यूज करिए. नाउ इट्स 10 o'clock. 10 o'clock पीछे लीजिए, इसको पीछे लीजिए, मिड में लीजिए. ये देखिए इस पैर को, इस पैर को मैंने मिड में लेके 10 o'clock बजा दी. ये देखिए सिर्फ 10 o'clock. हाँ लाइक दिस, काफी सही है, काफी बेटर है. और फिर आप यही पोज रहेगा, आपके शोल्डर्स अप रहेंगे, बैक रहेंगे, लेकिन साथ में आप रहेंगे स्टैंड रहेंगे और टमी आपका थोड़ा हल्का अंदर रहेगा. और ये इस तरीके से अब आप हाथों को कैसे करेंगे, ये देखिए अपने हाथों से एल बनाइए, एल बनाइए, एल बनाइए. दिस इज नॉट द प्रॉपर वे. अपने हाँ लॉक योर नीज, लॉक योर नीज, लॉक योर नीज फर्स्ट. हाँ ग्रेट, लॉक किया, एल बनाया. नाउ इट्स पुट इट ऑन योर वेस्ट. वेस्ट देखिए इसको कभी भी आप अपनी हिप बोन पे नहीं रखेंगे. हिप बोन पे यूज करने का मीन्स होता है आप जब भी आप लाइक बोल्ड तरीके का शूट करने वाली हैं तब आप इसको हिप बोन पे रख सकती हैं, या जब आप चाहती हैं कि मैं बोल्ड दिखूं सामने वाले को तब आप इसको यूज कर सकती हैं. लेकिन अगर आप चाहती हैं कि मैं जेंटल वे में आऊँ तो मेक एल विद योर हैंड्स एंड पुट इट इन योर ऑन योर वेस्ट. दिस इज द बेस्ट वे. एंड आपके हाथ कैसे होने चाहिए, पीछे की तरफ. आप यू रखेंगी तो देखिए मैं कैसी लग रही हूँ, यूं अच्छी लग रही हूँ या यूं अच्छी लग रही हूँ. ये इसका एक तरीका होता है, ऐसे करने से एक तो आपने स्टाइल एटीट्यूड नजर आता है और दूसरा क्या होता है आप और पतले नजर आएंगे. आप ऐसे खड़े होंगे तो आप एक तो आपका वे जो है वो स्मार्ट और स्टाइलिश नहीं नजर आएगा और आप और मोटे दिखेंगे सामने वाले को. तो हमेशा अपने हाथों को पीछे रखते हुए स्टाइल के साथ खड़े होने लाइक दैट. थैंक यू सो मच फॉर योर कोऑपरेशन. सो नेक्स्ट चीज जो मैं आपको बताने चाह रही हूँ, काफी बेसिक चीजें मैंने आपको वॉक के लिए क्या क्या जरूरत है बता दी हैं. 2-3 पार्ट्स रहते हैं, उसके बाद मैं आपको वॉक कैसे करते हैं वो बताऊंगी. सो आवर नेक्स्ट टॉपिक इज कीप योर हेड स्ट्रेट एंड चिन अप. जब भी आप वॉक करें आपका हेड जो है वो स्ट्रेट रहना चाहिए, स्ट्रेट सीधा. आपने यू और पोजेस के टाइम आप अपने हेड को पोस्चर पोजेस के टाइम चेंज कर सकते हो, लेकिन वॉक के टाइम आप अपने हेड को स्ट्रेट रखेंगे और अपनी चिन को हमेशा अप रखेंगे. एंड वन थिंग मोर, वॉक ऑन द इन द मिडल ऑन द रैम. रैम पर हमेशा मिड में ही चलेंगे, ये नहीं कि आप चल रहे हैं यूं आ रहे हैं फिर यूं आ रहे हैं फिर यूं जा रहे हैं. ऐसे वॉक कभी भी नहीं अच्छी मानी जाती. जब भी कॉन्फिडेंस के साथ वॉक करें आप एक लाइन लेके आप ये तभी ब्रेक्स और पॉस्चर दिए जाते हैं कि आपको आपके टारगेट का पता हो कि मुझे किस लाइन के ऊपर सेंटर पे चलना है, इसलिए ब्रेक दिए जाते हैं. यहाँ आपने पोज बनाए मिड में आके, अब आपने चला है तो आपने एक चीज हमेशा ध्यान रखनी है, वॉक ऑन द वॉक इन द मिड, मिड में चलना है लाइन के ऊपर सीधा स्ट्रेट चलना है. तो दिस इज द बेसिक स्टेप्स फॉर हाउ टू वॉक एज अ मॉडल और हाउ टू वॉक ऑन द रैंप. तो मैंने आपको बेसिक बेसिक सारी चीजें बता दी हैं कि कंफर्टेबल हील्स के साथ कैसे होना है, लॉन्ग स्टेप कैसे लेना है, स्लाउच नहीं करना है, कंफर्टेबल हील्स के साथ रहना है एंड गुड पोस्चर और क्लीन पोस्चर्स बनाने हैं, हैंड्स के पोस्चर कैसे रहेंगे और अपने हाथों को जो है वो नेचुरली जाने दीजिए. इसको ये नहीं कि आप इसको ज्यादा ऊपर उठा रहे हैं ज्यादा नीचे, नहीं, इसको नेचुरली स्वे करने दीजिए और साथ में एल बना के इसको अपना वेस्ट पर लेके आना है. ठीक है, ये भी मैंने आपको बता दिया है. अपने हेड को स्ट्रेट रखना है, चिन को अप रखना है और मिडल में चलते हुए एक्यूरेट स्माइल को जो है वो मेंटेन रखना है. ना तो बहुत ज्यादा एरोगेंट शो होना चाहिए और ना बहुत ज्यादा ये नहीं कि आपका फेस ऐसे खिलखिलाते हुए हंसते जा रहे. एक्यूरेट स्माइल, नॉट सो मच स्माइल एंड बिल्कुल वो भी एरोगेंट भी शो ना, लिटिल बिट स्माइल ऑन योर फेस. अपने नीज को हमेशा लॉक करना है. 2 o'clock एंड 12 o'clock आपको मैंने पोजेस बता दिए. नाउ हम आते हैं वॉक के ऊपर. आप में से वॉक कौन सीखना चाहेगा, एनीवन? हाँ प्लीज कम, प्लीज आप आए, आए प्लीज मैम कम, आप ही आइए प्लीज. देखिए वॉक करने से पहले दो चीज जरूरी है, बेसिक तो मैंने आपको बता दिया, इसके साथ एक चीज जरूरी होती है आपको अपने स्टेज के बारे में पता होना. क्या आप जानते हैं टी होता क्या है, जानते हैं?
जब भी आप रैंप करते हैं सबसे बेसिक चीज रहती है वो होती है आपको अपने स्टेज के बारे में फ्रेंडली होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि आपके स्टेज की विड्थ क्या है, लेंथ क्या, टी होता क्या है एग्जैक्टली। टी क्या होता है देखिए, इस तरीके का एक रेक्टेंगुलर शेप में आपका स्टेज होता है और आगे इस तरीके की टी बनी होती है, इसीलिए इसको टी कहा जाता है। और एग्जिटिंग या एंट्री दोनों तरफ से हो सकती है, वो आपको कोरियोग्राफर जो होता है वो एक दिन पहले दो दिन पहले जब आपके प्रैक्टिस सेशन चलते हैं तब बता देते हैं कि आपकी एंट्री राइट से है या लेफ्ट से है। अब जब आपकी बेसिकली 99% राइट साइड से एंट्री होके लेफ्ट साइड से एग्जिटिंग रहती है या लेफ्ट साइड से एंट्री होके राइट साइड से एग्जिटिंग रहती है, वन वे जो रहता है वो एंट्री का रहता है और वन वे जो है वो एग्जिटिंग का रहता है। दिस इज द बेस्ट वे टू कोरियोग्राफ द फैशन। ठीक है, अब नेक्स्ट चीज है जब आप यहां से स्टार्ट करते हैं तो आपका पहला पोज कहां बनता है, ये आपका फर्स्ट पोजिंग। ठीक है, यहां पे आपका फर्स्ट पोज बनेगा, उसके बाद आप चलेंगे, ये आपका मिड पॉइंट है, यहां आपका सेकंड पोज बनेगा, उसके बाद आप टी के ऊपर कवर करेंगे, इस एरिया पे आपको फिर कवर देने हैं, यहाँ पे आपके दो पोज रहते हैं, यहाँ पे आपको टर्निंग पॉइंट यहाँ रहेगा, टर्न करके फिर आपको यहाँ पे पोजिंग देना है और यहाँ से फिर आपको एग्जिटिंग कर लेना है। ये जब आप कोरियोग्राफी सीखते हैं तो आपको ये सारी चीजें बताई जाती हैं, ये बेसिक फाउंडेशन बेसिक चीजें स्टेप्स में बता रही हूँ, ये तो आपको करना ही करना है, आपको वॉक आए और ना आए, वॉक भी आ जाती है कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन चलना आना कैसे और जाना कैसे इस बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आप फ्रेंडली हो गए होंगे टी के लिए, तो अगर मैं कहूँ कि ये हमारा टी है, यहाँ से हमारा टी स्टार्ट है और ये हमारा रेक्टेंगुलर फॉर्म है और ये हमारा सामने वाला, ये दो ये देख लीजिए दो बॉक्स जो है ये हमारे टी के हैं और ये हमारी सेंटर लाइन है। ठीक है, तो इस सेंटर लाइन पे हम चलेंगे और ये हमारा टी है, यहाँ से हमारी एंट्री है, तो ये हमारी एंट्री है। देखिए पोज क्या रहेगा, सबसे पहले कोई भी हो सकता है, इट कैन बी 10 o'clock और इट कैन बी 2 o'clock, कोई भी होगा, आप अपने पोज लिया। अब आपके हाथ जो है वो एक वेस्ट पर भी आ सकता है, दोनों वेस्ट पर भी हो सकते हैं, एक हाथ नीचे भी रह सकता है, इट्स टोटली अप टू यू, जो आपकी बॉडी पर सबसे ज्यादा सूट करे। इसकी प्रैक्टिस आप कैसे करेंगे, शीशे के सामने खड़े हुए देखें कि कौन सा पोज मुझ पर सबसे ज्यादा सूट कर रहा है, क्योंकि हर किसी की बॉडी एंगल्स चेंज होते हैं। मैं कहूँ कि मुझ पर ये सूट करता है तो जरूरी नहीं आप पे भी करे, हो सकता है आप पे ये वाला ज्यादा सूट करे या आप पे ये वाला ज्यादा बेटर सूट करे या आप पे ये बेटर सूट करे, तो ये आपकी प्रैक्टिस सेशंस पर मिरर पर देखने पर आपको पता चलेगा कि विच पोजेस सूट्स यू अ लॉट। ठीक है, ये चीजें आप प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ से आपने स्टार्ट किया, देखिए ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है, मैंने टी दिया है आप लोगों को, ये मेरा इट्स 2 o'clock सेशन है मेरा। अब देखिए मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, मेरा फेस किधर रहना चाहिए, ये मेरा टी है, मेरा फेस यहाँ रहना चाहिए या मेरा फेस इस साइड रहना चाहिए, स्ट्रेट रहेगा, क्या कहते हैं आप लोग, स्ट्रेट रहेगा है ना। मैं यहाँ टी पर चल के आ रही हूँ तो आप क्या कहते हैं, मेरा फेस कहाँ रहेगा, स्ट्रेट रहेगा ना, स्ट्रेट रहेगा, बिल्कुल गलत है आप लोग, वहां तो एग्जिटिंग पॉइंट है भाई, मैं एग्जिटिंग लोगों को मैंने अपना एग्जिटिंग दिखा के क्या करना है, वहां तो कोई है ही नहीं, मैं उनको क्यों देखूंगी, मेरा फेस रहेगा हमेशा ऑडियंस की तरफ, आप है मेरी ऑडियंस। तो यही चीज ज्यादातर मॉडल्स नहीं, जिनको नहीं पता होता वो लोग करते हैं कि आप अपना फेस सामने रखते हैं, ये सबसे गलत बात है, आपको यहीं से आपने ऑडियंस के साथ आई कॉन्टेक्ट बनाना है, यहीं से उन्हें इम्प्रेस करना है विद एक्यूरेट स्माइल एंड विद योर बॉडी पोजेस, समझ आया। जैसे मैं चलना स्टार्ट करूंगी, देखिए चलने के भी दो तरीके होते हैं, आप चाहें तो आप एक हाथ रख के भी चल सकती हैं, और ज्यादातर 90% जब हम चलते हैं वॉक करते हैं रैंप के ऊपर हमारे दोनों हाथ नीचे और अपनी बॉडी के साथ स्वे करते हैं, चलते हैं नेचुरली वे में, आपने नहीं हिलाना, आपने कुछ भी नहीं करना, आप जैसे चलती हैं आप वैसे चलती रहे। अब देखिए हम स्टार्टिंग करते हैं, इट्स 1 2 3 4 5 एंड 6, यहाँ फिर मेरी सेंटर आई और मैंने फिर पोज बनाया। अब यहाँ पे मैं अपने हाथों को एल बनाऊंगी और फिर इसको शिफ्ट कहाँ करके ले जाऊंगी, ये मेरे मुझ पे डिपेंड करता है, और सबसे बड़ी चीज मेरी वार्डरोब पर डिपेंड करता है, मैंने क्या चीज पहन रखी है और उसके अकॉर्डिंग पोजेस बनते हैं। देखिए ट्रेडिशनल के अलग पोजेस होते हैं और वेस्टर्न के अलग पोजेस होते हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट सेशन में बताऊंगी, अभी फिलहाल हम वॉक कर लेते हैं, तो प्लीज आप मुझे करके दिखाएंगे आपको कितना समझ आया, प्लीज कीप इट अप, प्लीज डोंट फील शाय। आप कुछ भी 10 o'clock भी कर सकती हैं, आप 2 o'clock भी कर सकती हैं, डोंट हेजिटेट, इट्स ये रहेगा हमारा आपके राइट पैर से 2 o'clock होगा,
और लेफ्ट से जो है वो 12 o'clock की तरफ जाएगा. लेफ्ट हमेशा जब भी आप 2 बनाएंगे और जब 10 बनाएंगे तो आपके राइट पैर से 12 o'clock बनेगा और लेफ्ट से 10 o'clock बनेगा. बस ठीक है, बहुत ठीक है, कैरी ऑन. ठीक है, आपने बिट कवर किया. ये देखिए, दिस इज द रॉन्ग वे, ये हिप बोन पे नहीं आएगा. ये इट शोज कि आप अपनी बोल्डनेस दिखाना चाहते हैं. ठीक है, वो डिपेंड करता है अपने वार्डरोब क्या बना है. डोंट टेक इट अदरवाइज प्लीज. हाँ, तो आप इसको एक जैनुइन तरीके से रखते हुए और यहाँ पे आपने अपने पोज दिए, फिर इसको पोज दिया. 1 2 3 4 सेकंड्स के लिए हम रुकते हैं फॉर योर एक्सप्रेशंस, फॉर द आई कॉन्टेक्ट. ऑडियंस के साथ आई कॉन्टेक्ट रहता है. कैसे हम एक ये हमने यहाँ पर आप अपने हेड को हिला के देख सकते हैं सबको चारों तरफ से. फिर हमारी वॉक स्टार्ट होती है. अपने हाथों को नीचे करिए और इसको अपनी बॉडी के साथ चलने दीजिए. ठीक है, अब हम स्टार्ट करेंगे लाइक 1 2 3 4 5. ठीक है, और आपकी दूसरी चीज अपने हाथों के आपकी मूवमेंट आपने देख लिया. अब रहता है आपका हिप एरिया को बहुत ज्यादा जरूरत नहीं होती इसको अपनी बॉडी के साथ नेचुरल वे में जाने दीजिए. जितना ले जा सकती हैं, ओवर करने की जरूरत नहीं होती, वो सामने वाले को ऑकवर्ड फील आता है. जितना उसको इजी वे में जाने देंगे उतनी आप ज्यादा अच्छी लगेंगी वॉक करते हुए स्टेज के ऊपर. ठीक है, अब देखिए यहाँ एक स्ट्रेट लाइन पर मैं चली, उसके बाद मैंने यहाँ पोजेस दिए. देखिए दिस इज द वे टू हाउ टू पोज ऑन द फ्रंट एरिया. ये डिपेंड करता है, अगर आपने ट्रेडिशनल पहना तो यू कैन यूज योर हैंड इंटरेस्ट वे. आप अपनी दुपट्टे को यूज कर सकते हैं, अपनी वार्डरोब को अच्छे से दिखा सकते हैं. ठीक है, यहाँ पे आए. अब आप मुझे ये बताएं कि मुझे टर्न करना है, मुझे वापस जाना है स्टेज को कवर करके और एग्जिट इट करनी है, तो मैं कैसे करूँ प्लीज कोई भी बताएगा. प्रिया बताना कैसे जाऊंगी मैं. हाँ बताओ बता. ये हमारा टी है. गुड, वेरी गुड, वेरी गुड. पीछे मुड़ के आ गए है ना, मतलब आपने अपना राइट साइड यू टर्न लिया और आप पीछे मुड़ कर आ गए है ना. आप क्या सजेस्ट करते हैं मुझे कैसे टर्न करना चाहिए स्टेज के ऊपर. हाँ हाँ प्लीज. हाँ पोजेस आप कुछ भी दे सकती हैं. आप यहाँ पे चार ज्यादा टाइम भी नहीं देना ऑडियंस को, हमें बोर भी नहीं करना है, और इतना कम टाइम भी नहीं देना अपने आप को कि हमारे पोजेस और हमारी वार्डरोब हमारे डिजाइनर ने जो इतना आपको खर्चा किया है कि हाँ मेरी वॉक आप सबको दिखे और उसका वार्डरोब सबको दिखे, तो उसका पूरा उसको टाइम हक देना है. 2 मिनट अपने पे लगाइए, अपने पोज दिखाएं, अपने वार्डरोब दिखाएं और उसके बाद टर्निंग पॉइंट ले. टर्निंग पॉइंट का मैं आपको एक तरीका बताती हूँ. दिस इज नॉट द राइट वे टू टर्न योर सेल्फ ऑन द स्टेज. कैसे करेंगे टर्न देखिए 2 तरीके होते हैं टर्न करने के भी. 1 2 3 4 5 अब मेरे पोस्चर बने लाइक 1 एंड 2 जो भी मैंने जितना टाइम भी लगाया. अब मैं एक चीज क्या करूंगी, आपने बहुत बार जब मैं करूंगी तो आप कहेंगे मैम हमने देखा हुआ है. हम क्या करेंगे ये देखिए, मैं वापस अपने 2 o'clock पोजीशन पे आ गई. अब मैंने क्या करना है, जो मेरा बैक फुट है जिसमें मैंने 2 o'clock बजाए हैं उसको पीछे लेके जाऊंगी 1 एंड 2. आपने देखा होगा ना मॉडल्स यही करते हैं. कभी भी आपको राइट से लेफ्ट से टर्न नहीं लेना. वो ज्यादातर टर्न तब लिए जाते हैं जब आपने हैवी कॉस्ट्यूम्स हैवी वार्डरोब्स हैवी लहंगे पहने होते हैं, क्योंकि हमसे तब बैक फुट नहीं लिया जाता. क्योंकि हैवी चीज पहनने से क्या होता है, हम लोग रहते हैं कि चीजों में दिक्कत आती है, तब हम ये चीज नहीं करते. लेकिन जब आपने वन पीस पहना है, गाउन पहना है, तो आप ये जब टर्निंग पॉइंट लेंगे ना, टर्निंग पॉइंट लेते हुए लाइक दिस, पहले आपके पैर पीछे आएंगे, फिर आपकी बॉडी पीछे आएगी और सबसे एंड में आपका फेस. आई कॉन्टेक्ट बराबर बना रहना चाहिए ऑडियंस के साथ. जब तक आपने अपने ऑडियंस को बांधे नहीं रखा ना, फिर स्टेज पे आने का मजा ही क्या हुआ. कॉन्फिडेंस के साथ एक एक्यूरेट स्माइल के साथ अपने ऑडियंस को बांधे रखें, टर्न करें और जाएं. और जाने के बाद भी इतना मतलब आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए ना कि पीछे वाले तब भी देखते रहे. ठीक है, एक तो ये वे. एक और आसान तरीका होता है, जैसे आप एक स्क्वायर बनाएंगे और टर्न कर जाएंगे. कैसे बनाएंगे स्क्वायर, ये मेरा 2 o'clock है. मैंने कहा आपको आपके पिछले पैर को आपने पीछे लेके जाना है पहले के अंदर. अब आपने क्या करना है, आपने देखिए ये स्क्वायर बना लिया, इसके बिल्कुल अपने पैर को हल्का सा चौड़ा करके अब आपने दिस इज अगेन द वे टू हाउ टू टर्न ऑन द रैंप विद योर वार्डरोब्स. ठीक है, तो दिस इज योर टर्निंग पॉइंट्स. ये यहाँ जिन लोगों को टर्निंग्स की, स्लाउच की और साथ में बेसिक नॉलेज कि आपको कैसे अपने हैंड्स को नी को लॉक करना है, पोस्चर्स कैसे क्लीन और गुड बनाने हैं, स्लाउच नहीं करना है, अपने शोल्डर को कैसे स्ट्रेट रखना है,
बैक को कैसे सेम रखना है, अपने पॉजेस को, अपनी बॉडी को कैसे शो करना है कि हम और स्लिम और अट्रैक्टिव नजर आए। एल कैसे बनाना है, अपने हेड को स्ट्रेट रखना है, चिन को अप रखना है, देखिए एक्यूरेट स्माइल। जब आपके अंदर ये सारी चीजें आ जाएंगी, यू डेफिनेटली रॉक द स्टेज। सो थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू फॉर कोऑपरेटिंग मी। आई थिंक यू ऑल एंजॉयड माय सेशन। आई थिंक थैंक यू सो मच। Yes, ma'am. Really, it was a nice session, and I appreciate her concern. Is it nice or not? So, yes. She deserves a big clap, first of all. And more importantly, I found that why she always remains slim and trim, we came to know that it is only because of modeling career, right? So, this is very necessary for ma'am also, that she should always remain. And we give her blessings, that lifelong she will remain like this only. Thank okay? You so much. And people would appreciate her. Moreover, really, I found one more good thing. I want the camera to be more closer, and so that it would be covered. All the points, madam. What do you think? Like ये जो clock आपने बनाई थी, 10 o'clock, 2 o'clock, इनका benefit क्या? What is the reason? Like क्या particular benefit है इसका? सर, इससे आपको pauses कैसे accurate बनाने आएंगे, वही चीजें समझ में आती है, क्योंकि हमें जब पता ही नहीं कि हमें हमारी legs को किस तरीके से सामने रखना है। You mean to say one leg is always with 12 o'clock? With 12 o'clock. And we should know, like studies is one of the best part I can say. But other than that also, you should know what fashion is going on nowadays in every colleges, in every institute, in every, I can say, home also, and every festival. We are having such shows, that is the ramp shows. Even the boys and girls both get chance to walk. So I hope this would be very, very beneficial for those who were about to or may in their future, they get an opportunity to walk in on ramp. So I believe it would be very, very necessary and important session from Mrs. Bhavna Makkar. We are very thankful to you, Bhavna, and really we are proud of you. Thank you. Next we will meet soon. Thank you.